इसे देखकर आप सोच रहे होंगे कि इस प्लेन की नाक इतनी अजीब क्यों है, जबकि नॉर्मल प्लेन में तो ऐसी नहीं होती। ये है दुनिया का पहला सुपरसोनिक पैसेंजर प्लेन कॉनकॉर्ड, जो कि साउंड की स्पीड से भी डबल स्पीड में उड़ता है और इस स्पीड को अचीव करने के लिए ही इसकी नाक ऐसी बनाई गई। लेकिन इसमें एक दिक्कत हो गई कि लैंडिंग और टेक ऑफ के टाइम इस नाक के कारण पायलट रनवे नहीं देख पाते थे। इसीलिए इंजीनियर ने इसमें नाक ऊपर नीचे करने वाला सिस्टम लगा दिया, जिससे लैंडिंग या टेक ऑफ के वक्त प्लेन नाक नीचे कर लेता और आसमान में जाकर फिर से